जस्ट अभी मैं कॉलेज से आया था और आज मुझे 2 बजे छुट्टी हो गई थी। तो सबसे पहले मैं आते हैं जो अपना पीसी ऑन करता हूँ, मेरी जो नीचे नजर पड़ती है इस ट्राइपॉड पर जो कि टूट चुका था। मैं सोचता क्यों ना इसे जो आज रिपेयर कर लिया जाए। तो सबसे पहले मैं जो स्टोर रूम में आ जाता हूँ कुछ जरूरी सामान लाने के, जैसे प्लास, थोड़ी और ये कील का पाउच। अभी मुझे एक जरूरी सामान था जो कि मुझे नहीं मिल रहा था, क्योंकि हमें जो सेल के ऊपर वाले पार्ट से मिलता है। मुझे जो एक सेल मिल जाता है, पर बाद में पता लगता है कि ये प्लास्टिक का था। इसे जो सेल को फेंक देता हूँ, मुझे कई मुश्किलों के बाद ये मिल जाता है। मैं जो हथौड़ी की मदद से इसे प्लेन कर लेता हूँ और इसका जो एक पार्ट काट लेता हूँ और इसकी जो साइड नुकीली कर लेता हूँ, ताकि इसे जो अंदर जाने में आसानी हो सके। मैं जो इसे इतना अंदर डाल देता हूँ कि जो दूसरी साइड से जो बाहर निकल जाता हूँ। मैं जो कील लेता हूँ और कील की मदद से अच्छे ढंग से टाइट कर लेता हूँ और इसकी साइडें बना लेता हूँ। साइडें बनाने के बाद अभी हमारा जो ट्राइपॉड बन के रेडी हो चुका था। मैं इनके तीनों पार्टों को जोड़ता हूँ और तीनों पार्ट मैंने पहले भी ऐसे बनाए थे। हमारा जो ट्राइपॉड अपने पैरों पर खुद खड़ा हो रहा था। मोबाइल रखोगे तो गिरेगा नहीं। बाकी आपको जुगाड़ कैसा लगा नीचे कमेंट में जरूर बताना।